गाइस। तो स्वागत है आपका एक नए ब्लॉग में। आज है सोमवार। तो आज हम डाइट नहीं गए, मैं घर में ही हूँ। तो अभी जा रहा हूँ मैं ताऊ जी को लेके भी जड़ियों की। ताऊ जी के टांग में निकल रही है दर्द, तो उनको बिजड़ लेके जाना है और बिजड़ से वापस लेके आना है घर में। उसके बाद मैं दोबारा जाऊँगा मैरे, क्योंकि आज मैंने सोचा कि बाइक का काम करवा लेते, उसको ठीक करवा लेते हैं। अभी जा रहे हैं हम बिजड़ ताऊ जी को लेके। बैठे हैं पीछे ताऊ जी। हम सामुदायिक केंद्र, स्वास्थ्य केंद्र बिजड़, और यहाँ पे डॉक्टर की हड़ताल हो रहे हैं। 12 बजे डॉक्टर बैठेंगे। मैं डब्ल्यू ऑटो एजेंसी में रहे, तो 2 घंटे वेट करने का नंबर पड़ा है। ये लग गया हमारी बाइक। तो अभी करा रहे हैं हम इसका चेन सेट चेंज। खाना नहीं खाया था सुबह से, तो अभी मैंने मंगवाया है पिज़्ज़ा। तो अभी इसका चेन सेट चेंज हो गया और बैरिंग सारे ख़राब थे। गाइस अभी इंजन ऑयल निकाल दिया गया है। इसका इंजन ऑयल की हालत बहुत ख़राब है, तो अभी डाल रहे हैं इसमें ब्रेक शू। डाला जा रहा है इसमें इंजन ऑयल। तो अभी चढ़ाई जा रही है इसकी चेन। यहाँ पर भरे जा रहे हैं सॉकर फ्रंट वाले। बाइक का काम हो गया और अभी डलवा रहे हैं हम यहाँ पे पेट्रोल इसमें। गाइस आज है हमारे छोटे भाई कुणाल का जन्मदिन, और ये भाई बना रहा है अभी पेड़े, क्योंकि खाना भी अच्छी तरीके से बना लेता है ये। और इधर बन गई हैं पूरियाँ, इधर बन गए हैं चावल। इसके अंदर क्या है चाची? इसमें आलू चने मिक्स वेज, और इसमें कड़ी हमारी छोटी बहन गूंद रही है आटा। देखना बहन जी इधर। तो मैं अभी जस्ट ही पहुंचा हूँ, मेरे से आगे। दादी दे बड़ा कोई नहीं थी होई सियाणी है, टीचर नहीं चलने सामने देखिया। हो गया। तो गाइस अभी हम अपने छोटे भाई कुणाल का बर्थडे सेलिब्रेट करके आ गए हैं रूम में। तो आज के व्लॉग को करते हैं ख़त्म। मिलेंगे आपसे कल सुबह एक नए व्लॉग में। तब तक के लिए बाय, गुड नाइट, टेक केयर।